Yeah, good afternoon all. So as you are aware, today we have discussion on various estimated income schemes under the Income Tax Act 1961. And all our speakers have basically prepared on the basis of one of the background material, one of the guide which has been issued by the Institute of Chartered Accountants of India. Mainly these estimated incomes are basically assessed for the small businesses. Businesses like retailers who are very limited turnover, as well as the businesses where people are actually into these freight business by way of truck operations and various other businesses. So I would rather request to the speakers to please deliberate on their presentations, and wherever required, I will be supporting them. So who is the first speaker today? Sir, Anushka Singhal. So you can start with Anushka. Yes, sir. Can you please on your video also? Yes. Thank you.
Good afternoon, everyone. Today's topic is Estimated Income Scheme as per Income Tax Act 1961. Firstly, what is presumptive taxation? Just to give relief to the small taxpayers from the tedious job of maintaining books of accounts and getting those audited, presumptive taxation scheme was implemented. It allows the taxpayers to pay tax based on presumptive income. That is, they don't need to deduct the expenditure from their revenue to derive the income. They can simply take a small percentage of their revenue and pay tax thereon. Presentation is not visible. We are not able to see presentation. Anyone else is able to see? Just a second, sir. Give me a second. So now is it visible? Next. Not to me. Just a second. Sir, it's okay from our side. I can see it from the another device. Okay, then probably my device must have some issue. Yeah. Next is category of assessees that are eligible for opting for presumptive taxation. So any individual, HUF, or a partnership firm which are carrying any business except the business of flying, hiring, or leasing goods carriage, which are referred in section 44A, which will be discussed later, and whose total turnover or gross receipts in the previous year does not exceed an amount of 2 crore rupees. These people are eligible for opting for presumptive taxation. Now, the exceptions or the people who are not eligible for opting for presumptive taxation are non-residents, people, persons who have made claims of deductions under any section, that is 10A, 10AA, 10B, 10BA, or deduction under any provision of Chapter 6A. Under Heading C, deductions in respect of certain incomes. Any person that is carrying any business of agency, any person carrying on profession, which are referred in Section 44AA, or any person whose income is in the nature of commission of brokerage and companies and LLPs. These people are not eligible to opting for presumptive taxation. Next are benefits of opting for presumptive taxation scheme. Firstly, the most important one is no need to maintain books of accounts or carry out income tax audit as prescribed under Section 44AA or 44A. Then people who opt for presumptive taxation are liable to pay whole amount of advance tax on or before 15th March of the previous year. Unlike other people who are not opting for presumptive taxation that are required to pay advance tax on quarterly basis, that is on 15th June, 15th September, 15th December, and 15th March. Then income tax returns can be filed in a more simpler and shorter form, that is ITR 4. And it also reduces the compliance burden and facilitates ease of doing business, especially for small business people. Next is what is business and profession? Business has been defined in Section 2, Subsection 13, which says any trade, commerce, or manufacture, or any adventure or concern in the nature of trade, commerce, or manufacture is business. In easier terms, business is any activity that is carried out on a continuous basis, systematically by a person using his labor or skill with a view to earn money, is business. Profession, which has been defined in subsection 36 of section 2, is where any activity which includes vocation. Profession means using the intellectual skills of any person to basically earn income or earn money. Next is turnover and gross receipts. Turnover, which has been defined in Companies Act of 2013, section subsection 91 of section 2, which says turnover means gross amount of revenue recognized in the profit and loss account from the sale
supply or distribution of goods or an account of services rendered or both by the company during a financial year. And gross receipts include all receipts, whether in cash or in kind, which have been arised from carrying on any business activity carried out by the firm. Now, the next is, if any person or any SESI is involved in any business and at the same time is involved also as a professional, then what are the limits which will be applicable to him under Section 44A? First case, if the professional receipts, for example, are 54 lakhs, but his total sales, that is turnover, in business are rupees 72 lakhs, then in this case, it will be necessary for him to get his accounts of the accounts audited of profession and as well as of the business activity, because in profession, his income exceeds the limit, that is 50 lakhs. If, however, the professional receipts are, for example, 42 lakhs and total sales are, say, 86 lakhs, then in this circumstance, he is not required to get his accounts audited. Further, if any person or SSE is involved in a business or more than two business activities, then all the activities that are carried out by him in all his businesses will be clubbed, and then the limit will be calculated, that is of 1 crore rupees, whether he is required to get his accounts audited or not. Next is Section 44AA, that is maintenance of accounts by certain persons carrying on profession or business. Certain people which are specified as professionals under Section 44AA are legal people involved in legal profession, medical and engineering profession, architectural profession of accountancy, technical consultancy, interior decoration, authorized representatives, company secretaries, people involved in information technology sector, film actors, artists, cameramen, directors, music directors, all these creative field people, all these people are specified as professionals under Section 44AA. Now, these specified people are required to maintain specified books of accounts as per Rule 6A, which says if any professional whose gross receipts exceed 1,50,000 in any one of the 3 years immediately preceding the previous years, then he should maintain specified books of accounts. Now, sub-rule 2 of Rule 6F explains what are those specified books of accounts. First is daily cash book, then a journal if the accounts are being maintained as per mercantile accounting, a ledger, carbon copies of bills, whether machine numbered or otherwise, serially numbered, wherever such bills are issued by the person, and carbon copies or counterparts of machine, numbered or otherwise serially numbered, receipts issued by him. The original bills, wherever issued to the person, and receipts in respect of expenditure incurred by the person. With such bills and receipts are not issued, and expenditure incurred does not exceed rupees 50. Then, and provided all these requirements as to preparation and culture shall not apply in a case where the cash book maintained by the person contains adequate particulars. Mm-hmm. If the cash book shows all these particulars, mm-hmm, then he is not required to maintain such documents. Okay. Further, people involved in medical profession are required to maintain additional two books of accounts, that is a daily case register in form 3C and an inventory register, that is first day, as on first day and last of previous year, the stock of drugs, medicines and other consumable accessories used for the profession, used for the purpose of his profession. Section 44AA, this just a summary of Section 44AA. What are the specified people, profession? If gross receipts are less than 150, then they are not mandatorily required to maintain books of accounts. They just need to maintain books of accounts that may enable the assessing officer to compute the total income. But if gross receipts exceed 1,50,000, then as has been specified in Rule 6F. Now, in case if a person that is mandatorily required to maintain specified books of accounts fails to do so, then assessing officer or the commissioner has the authority to impose a penalty of rupees 25,000 on that person. Section 44AD, audit of accounts of certain persons carrying on business or profession. Any person is required to get his books of accounts audited by an accountant before the specified date and furnish by that date the report of such audit in prescribed form, duly signed and verified by such accountant, and setting forth such particulars as may be prescribed date. The conditions are, firstly, if total sales, turnover or gross receipts, as the case may be in business, exceeds 1 crore rupees in any previous year, or if he's involved in any profession, then his gross receipts exceed 50 lakh rupees in the previous year. If that person's profit and gain from business are deemed to be the profit and gain
of such person under Section 44AE, Section 44BB, or Section 44BBB, as the case may be, and he has claimed his income to be lower than the profits or gains so deemed to be profits and gains of his business, then also he is required to mint or get his books of accounts audited. Next, if his profit income from profit and gains is deemed to be the profit and gain of such person under Section 44ABA, and he has claimed income lower than the profit and gains so deemed to be the profits, then also he is required, and his income is not exceeding the maximum amount which is not chargeable to income tax. The exceptions to Section 44AB. This section shall not apply to the person who declares profits and gains for the previous year in accordance with the provisions of subsection 1 of Section 44AB, and his total sales or turnover or gross assets does not exceed 2 crore rupees. This section also shall not apply to the person who derives income from in the nature that is referred in Section 44B or Section 44BBA on and from 1st day of April 1985 or the date on which such section was implemented, whichever is later. In case a person is required by under any other law to get his accounts audited, then also it shall be deemed that he has made his compliance and then also he is not required to get his accounts audited. Further, Section 44AB Clause A says, if the person has cash receipts or payments made during their in cash does not exceed 5% of the aggregate receipts or aggregate payments as made by the person, then also is not required to maintain or to get his books of accounts audited. Now next is Chirag. So guys, my name is Chirag aur ab hum Section 44AD के बारे में बात करेंगे, जो प्रॉफिट ऑन गेन और प्रेजम्प्टिव बेसिस, ये एक जनरल प्रोविजन है जिसके अंदर बाकी प्रोफेशन जैसे अलग अलग बता रखे हैं, उसके अलावा जो कोई भी नहीं आ रहा किसी भी प्रोविजन के अंदर, वो 44AD के अंदर अगर वो एलिजिबल बिजनेस है और एलिजिबल असेसी द्वारा कैरी आउट किया जा रहा है तो वो 44AD के अंदर अपना प्रेजम्प्टिव टैक्सेशन बच सकता है। अब जैसा कि आप ये देख सकते हैं 44AD के सबसेक्शन 1 के अंदर लिखा हुआ है एलिजिबल असेसी के बारे में, एलिजिबल बिजनेस के बारे में बोल्ड हो रहा है जो, और प्रिजम्प्टिव रेट जो 8% है और नीचे प्रोविजो में 6% है, टर्नओवर के बारे में और एक नॉन ऑब्स्टेंट क्लोज है वो हम बात करेंगे आगे। तो एलिजिबल असेसी इस सेक्शन के एक्सप्लेनेशन के अंदर बताया हुआ है कि वो पर्सन जो इंडिविजुअल है, HUF है या पार्टनरशिप फर्म है, बट दे शुड बी रेजिडेंट ऑफ इंडिया। और एलिजिबल असेसी द्वारा ये चार सेक्शन द्वारा डिडक्शन नहीं ली जानी चाहिए, जो कि है सेक्शन 10A, 10AA, 10B और 10BA, और एक चैप्टर 6A की पार्ट सी करके डिडक्शन आती है अपनी सर्टेन इनकम रिगार्डिंग, जो आप देख सकते हैं अपने पास टेबल 8 दिख रही हो तो, नहीं दिख रही तो जूम करके देख सकते हैं, 80IA, 80IAB, जो SEZ के रिगार्डिंग है, कोई रॉयल्टी की इनकम है उसके रिगार्डिंग हमारे पास जो भी डिडक्शन है वो क्लेम नहीं कर पाएगा। तो अगर उस जो एलिजिबल असेसी की डेफिनेशन है उसमें से हम एक्सक्लूड करें तो इनएलिजिबल असेसी कौन होगा? जो भी नॉन रेजिडेंट होगा, इंडिविजुअल HUF या फिर एसोसिएशन ऑफ पर्सन या LLP, कोऑपरेटिव सोसाइटी, कोई भी कंपनी हो, चाहे वो रेजिडेंट हो, नॉन रेजिडेंट हो, या फिर वो इंडिविजुअल HUF जिसने डिडक्शन दे रखी है चारों सेक्शन में या फिर चैप्टर 6 में, चैप्टर 6A पार्ट सी में, तो ये इनएलिजिबल असेसी रहेंगे। और फिर एलिजिबल बिजनेस के अंदर एक्सप्लेनेशन के अंदर एलिजिबल बिजनेस बताया हुआ है कि वो बिजनेस जो अदर देन बिजनेस कैरिड आउट अंडर 44AE है। 44AE के अंदर बिजनेस है प्लाइंग, हायरिंग, लीजिंग ऑफ गुड्स कैरेज, और जिसका टर्नओवर 2 करोड़ के अंदर में है, मतलब मैक्सिमम लिमिट उसकी 2 करोड़ है, उससे ज्यादा टर्नओवर हुआ उसका, तो वो एलिजिबल बिजनेस के अंदर नहीं आएगा और वो 44AD के अंदर फॉल नहीं करेगा। और इसके अलावा कोई भी जैसे 44AA के अंदर प्रोफेशनल की लिस्ट जो आई थी, लीगल प्रोफेशन, प्रोफेशन फॉर अकाउंटेंसी और एडवोकेट या फिर सिंगर डायरेक्टर, इन सब की जो लिस्ट थी, इसके अलावा 44AD के अंदर फॉल कर जाएंगे। और या फिर कोई भी पर्सन जो एजेंसी बिजनेस कैरी आउट करता है
या कमीशन या ब्रोकरेज बिजनेस कैरी आउट करता है, वो पर्सन एलिजिबल बिजनेस के अंदर नहीं आएगा। मतलब कोई भी बिजनेस जो एजेंसी का है, या फिर ऐसा कोई पर्सन जो कमीशन या ब्रोकरेज के थ्रू अपनी इनकम डिराइव कर रहा है, वो इनएलिजिबल बिजनेस रहेगा। अब 44AE के अंदर देखते हैं, 44AE की बात करें एक बार कि एलिजिबल पर्सन कौन है। जो भी पर्सन जिसके पास नंबर ऑफ व्हीकल 10 से कम है, और एलिजिबल बिजनेस वो हो जाएगा जो प्लाइंग हायरिंग ऑफ और लीजिंग ऑफ गुड्स कैरेज, गुड्स कैरेज मतलब ट्रक अपना जो भी है, ट्रक टेम्पो जो भी है, तो 10 व्हीकल से कम है जिस पर्सन के पास, और जो प्लाइंग हायरिंग और लीजिंग ऑफ गुड्स कैरेज का बात कर रहा है, अगर ये दो कंडीशन फुलफिल हो रही है तो वो 44AE के अंदर फॉल करेगा। लेकिन 10 से ज़्यादा व्हीकल है और प्लाइंग हायरिंग का बिजनेस कैरी आउट नहीं करता, वो 44AE के अंदर फॉल नहीं करेगा। या 10 से कम व्हीकल है लेकिन अदर देन 44AE के अंदर जो बिजनेस रेफर है वो कैरी आउट कर रहा है, तो ये चार कंडीशन बन सकती हैं। अब एक बात बताओ, तभी ये 44AE के अंदर बिजनेस बताया हुआ है और एलिजिबल पर्सन बताया हुआ है कि लेस देन 10 व्हीकल है पहला केस, और प्लाइंग हायरिंग और लीजिंग ऑफ गुड्स कैरेज है, तो 44AE के अंदर वो फॉल करेगा। लेकिन अदर देन कोई भी परम्यूटेशन कॉम्बिनेशन बनेगा कि या तो बिजनेस जो रेफर हुआ है 44AE के अंदर वो नहीं कर रहा, उसके अंदर किसी भी डील कर रहा है, तो 44AE एप्लीकेबल नहीं होगा, या फिर 10 व्हीकल से ज़्यादा है उसके पास फिर भी प्लाइंग हायरिंग के अंदर काम कर रहा है वो, तो 44AE फॉल नहीं करेगा। अब 44AD के अंदर जो अपने पिछली स्लाइड में देखा था या नीचे भी लिखा हुआ है, एनी बिजनेस अदर देन बिजनेस ऑफ प्लाइंग हायरिंग और लीजिंग ऑफ गुड्स कैरेज, वो 44AE के अंदर 44AE के अंदर कर रहा है, वो 44AD में नहीं आएगा। तो अब इसमें अगर देखें 44AD की एप्लीकेबिलिटी किस पर रहेगी, कोई भी बिजनेस, इसमें सिर्फ बिजनेस देखेंगे हम, ये एप्लीकेबिलिटी चेक नहीं करेंगे कि वो 44AE के अंदर आ रहा है कि नहीं आ रहा, पूरा पर्सन आ रहा है कि नहीं आ रहा, सिर्फ बिजनेस की एलिजिबिलिटी देखेंगे। तो जिसमें भी अदर देन बिजनेस है जो 44AE के अंदर आ रहे हैं, सिर्फ वही एप्लीकेबल रहेंगे इसमें, चाहे उसके व्हीकल की कैपेसिटी 10 हो, चाहे व्हीकल 9 हो, 8 हो, 11 हो, कोई भी हो, अगर वो अदर देन बिजनेस रेफर्ड अंडर सेक्शन 48 है अदर देन इसके अंदर, तो 44AD के अंदर आ जाएगा, वरना नहीं आएगा। अब टर्नओवर और ग्रोथ रिसीट, मतलब जो परसेंटेज हम लगाएंगे टर्नओवर और ग्रोथ रिसीट पे, वो टर्नओवर कैसे कैलकुलेट किया जाएगा, जितनी भी आपकी सेल्स होगी माइनस जो भी सेल्स रिटर्न होगी वो देख लेंगे, और इसके अलावा जो भी आपकी मिसलिनियस इनकम के अंदर आती है, जैसे सेल ऑफ स्क्रैप आ जाएगा, वो टर्नओवर के अंदर इंक्लूड कर लिया जाएगा। और इसके अलावा एक पर्सन ने मान लो इनवॉइस इशू कर रखा है जिसके अंदर फ्रेट चार्जेस लिखे हुए हैं अलग से, टर्नओवर और ग्रोथ रिसीट के अंदर अगर कंपोजिट चार्ज इंक्लूड होंगे कि नहीं होंगे, ये चीज बात कर रहे हैं हम। अगर कंपोजिट चार्ज आपके इनवॉइस में अलग से शो हो रहा है, तो कंपोजिट चार्ज हम अलग करके दिखाएंगे और टर्नओवर के अंदर उसका पार्ट नहीं रहेगा। लेकिन मान लो आपके इनवॉइस में लिखा हुआ है कि दिस प्राइस इज इंक्लूसिव ऑफ शिपिंग चार्जेस और वट एवर दी कंपोजिट चार्ज, शिपिंग फ्रेट जो भी है, तो वो हम इंक्लूड करके ही दिखाएंगे, क्योंकि हम उसको अलग नहीं कर सकते टर्नओवर से लेके कि हाँ इसका इतना पार्ट हम मान लेते हैं कि इतना है, ऐसे अजम्पशन बेसिस पे नहीं चलेगा। और एडवांस और रिटेंशन मनी टर्नओवर का पार्ट बनेंगे कि नहीं बनेंगे, एडवांस और रिटेंशन मनी टर्नओवर का पार्ट नहीं बनेंगे, क्योंकि एडवांस के ऊपर अपना राइट नहीं होता। अगर सामने वाले ने ऑर्डर कैंसिल कर दिया तो वो एडवांस मनी हमारा वापस हो सकता है, इसलिए वो टर्नओवर का पार्ट नहीं बनेगा। अब टर्नओवर की कैलकुलेशन के लिए जैसे अपना AS होते हैं, AS अपने डिफाइंड है कि हाँ इस चीज़ की कैलकुलेशन और वैल्यूएशन के लिए, इन्वेंट्रीज की वैल्यूएशन के लिए AS है, AS1 है अपने पास, और कंस्ट्रक्शन कॉन्ट्रैक्ट के लिए AS7 है, तो ऐसे ही ICDS रहते हैं जो इनकम टैक्स की कैलकुलेशन के लिए बनाए गए हैं, इनकम कैलकुलेशन एंड डिस्क्लोजर स्टैंडर्ड। तो इस टर्नओवर के लिए ICDS की एप्लीकेबिलिटी रहेगी कि नहीं रहेगी, ICDS एप्लीकेबल रहेंगे, ICDS में लिखा है कि ICDS इज एप्लीकेबल टू स्पेसिफाइड पर्संस हैविंग इनकम चार्जेबल अंडर द हेड PGBP या इनकम फ्रॉम अदर सोर्सेज, तो कहीं भी इसका एक्सक्लूजन नहीं कहा गया है 44AD के अंदर, तो ICDS के एप्लीकेबिलिटी रख के हम इनकम कैलकुलेट करेंगे, टर्नओवर कैलकुलेट करेंगे या ग्रोथ रेट। अब प्रिजम्प्टिव रेट में जो कैश ट्रांजेक्शन होती है अपनी विदाउट बैंकिंग चैनल्स, उसके लिए हम 8% का रेट रखेंगे,
और जो बैंकिंग चैनल्स के थ्रू हो रही है, जैसे अकाउंट पे चेक, अकाउंट पे बैंक ड्राफ्ट, डिमांड ड्राफ्ट, तुम्हारे क्रेडिट कार्ड, डेबिट कार्ड, नेट बैंकिंग, तो इसके लिए 6% की रहेगी रेट। तो फॉर कैश ट्रांजेक्शन 8%, फॉर नॉन कैश ट्रांजेक्शन 6%। अब प्रिजम्प्टिव रेट एक सबसेक्शन 1 में लिखा हुआ है कि ये सम हायर देन अपरसाइड सम क्लेम टू हैव बीन अर्नड बाय द एलिजिबल असेसी, मतलब 8 या 6% की रेट जो स्पेसिफाई कर रखी है उसके अलावा अगर असेसी को लगता है वो ज़्यादा थोड़ा डिस्क्लोज करना चाहता है अपनी इनकम को, थोड़ा ज़्यादा इनकम टैक्स भर सकता है वो, तो वो 8 या 6% से ज़्यादा 9 या 10% भी अपना इनकम टैक्स दिखा सकता है। अगर तुम्हें डर लगता है कि हाँ 8% पे तुम्हें रेट आ सकती है, गवर्नमेंट मना नहीं कर रही, गवर्नमेंट ने दे रखा है कि तुम्हें अगर लगता है तुम ज़्यादा डिस्क्लोज करना चाहते हो तो तुम ज़्यादा ज़्यादा डिस्क्लोज कर सकते हो, उसको तो फायदा ही है ना गवर्नमेंट को। असेसी मत करो अगर तुम्हें अच्छा नहीं लग रहा था, यू हैव एन ऑप्शन, मैंडेटरी नहीं है। तो इसके बाद टर्नओवर, अब हर पर्सन की 2 मेथड ऑफ अकाउंटिंग बता रखी है, कैश सिस्टम होता है या फिर मर्केंटाइल सिस्टम होगा, मतलब एक्रुअल बेसिस पे। अब कैश सिस्टम ऑफ अकाउंटिंग मतलब जब जब तुम्हारे पास कैश आएगा तब तुम अपनी सेल रिकॉर्ड करोगे नोट ऑन एक्रुअल बेसिस, और एक्रुअल में अगर तुम्हारे पास कैश नहीं आया, सेल हो गई, तो तुम सेल रिकॉर्ड कर लोगे, ये मीनिंग है। अब कैश सिस्टम में हम सेल्स का कब तक मानेंगे कि सेल तुम्हारी इतनी हो गई है, तो 1 अप्रैल से लेके 31 मार्च तक तुम्हारी सेल रिकॉर्ड हो जाएगी, जितनी भी बुक्स में रिकॉर्ड होगी कैश के बेसिस पे उतनी तुम्हारी सेल मान ली जाएगी, और फिर उसके ऊपर प्रिजम्प्टिव रेट लगा दिया जाएगा, ठीक है। अब जैसे ये एग्जांपल दिख रहा है, मिस्टर ए हैव टर्नओवर ऑफ 1.5 करोड़ फॉर द फाइनेंशियल ईयर 17-18 एंड डू नॉट मेंटेन बुक्स ऑफ अकाउंट्स बट डिसाइड टू ऑफर इनकम अंडर कैश सिस्टम। मिस्टर ए हैड ऑप्टेड फॉर प्रिजम्प्टिव टैक्सेशन ड्यूरिंग द ईयर मिस्टर ए रिसीव्ड बिफोर 31 मार्च 70 लाख फ्रॉम नॉन डिजिटल ट्रांजेक्शन कैश पेमेंट और 70 लाख फ्रॉम डिजिटल ट्रांजेक्शन, मतलब बैंकिंग चैनल्स के थ्रू, ठीक है, और 31 मार्च के बाद उसको 10 लाख रुपीज रिसीव हुए हैं, और ये कैश बेसिस ऑफ अकाउंटिंग फॉलो कर रहा है, तो इसकी इनकम कितनी बन जाएगी 31 मार्च तक 70 लाख जो कैश पे आए हैं वो 8% के ऊपर, और जो 70 लाख कैश में नहीं आए बैंकिंग चैनल्स के थ्रू आए हैं वो 6% के ऊपर, और जो 31 मार्च के बाद 10 लाख आए हैं उसको इग्नोर कर देंगे क्योंकि वो कैश में अगले साल आए हैं, इस साल नहीं आए, ये तो कैश की बात हो गई। अब अगर तुम मर्केंटाइल सिस्टम फॉलो कर रहे हो, मर्केंटाइल सिस्टम में ड्यू डेट ऑफ फाइलिंग ऑफ रिटर्न को मद्देनजर रखते हुए तुम्हारा टर्नओवर डिसाइड होता है कि तुम्हारा कैश में कितना रहेगा और नॉन कैश कितना रहेगा, मतलब बैंकिंग चैनल के थ्रू कितना रहेगा। अब अगर पेमेंट जो तुम्हारी है ड्यू डेट से पहले रिसीव हो रही है, ड्यू डेट जो कि सेक्शन 139 सबसेक्शन 1 में रिटर्न की फाइल की ड्यू डेट है, जो इंडिविजुअल के लिए जुलाई है और अलग अलग है सितंबर अक्टूबर जो भी, तो अगर ड्यू डेट से पहले तुम्हारी पेमेंट रिसीव हुई है और वो बैंकिंग चैनल्स के थ्रू है, तो तुम्हें पता है बैंकिंग चैनल्स के थ्रू तुम्हारी इतनी इनकम आई है और बैंकिंग चैनल्स के थ्रू इतनी इनकम नहीं आई, बैंकिंग चैनल्स के थ्रू जितनी आई है उस पर 6%, अदर देन बैंकिंग चैनल मतलब कैश के अंदर जितनी आई है उस पर 8%, और अगर तुम्हें ड्यू डेट तक रिसीव नहीं हुई, ड्यू डेट के बाद रिसीव हुई है, तो ड्यू डेट के बाद अगर कैश में रिसीव हो या फिर नॉन कैश रिसीव हो, दोनों के ऊपर 8% रिकॉर्ड होगा, तो तुम्हें ड्यू डेट तक देखा जाएगा कि जितनी कैश में रिसीव हुई है उतनी कैश में मानी जाएगी, और जितनी बैंक में रिसीव हुई है उतनी बैंक में मान के उस पर 6% लगाया जाएगा, इसमें 31 मार्च नहीं होगा, ड्यू डेट रहेगी लास्ट कट ऑफ। तो जैसे एग्जांपल है, मिस्टर ए हैव टर्नओवर ऑफ 1.5 करोड़ फॉर द फाइनेंशियल ईयर 21-22 एंड डू नॉट मेंटेन बुक्स ऑफ अकाउंट, और वो प्रिजम्प्टिव टैक्सेशन के लिए ऑप्ट करते हैं, और बिफोर 31 मार्च उनके पास 50 लाख रुपए आए हैं कैश पेमेंट में और 80 लाख आए हैं नॉन कैश पेमेंट में 31 जुलाई 2022 जो कि ड्यू डेट ऑफ फाइलिंग ऑफ रिटर्न थी, क्योंकि वो इंडिविजुअल है, तो उनकी 10 लाख कैश पेमेंट आई है और 5 लाख नॉन कैश पेमेंट आई है। अब तुम्हें ड्यू डेट से पहले की भी 2 अलग अलग ट्रांजेक्शन पता है कि 5 लाख नॉन कैश है और 10 लाख कैश ट्रांजेक्शन, ठीक है, और 31 जुलाई के बाद 5 लाख और रिसीव हुई है, ड्यू डेट के बाद 5 लाख रिसीव हुई है, तो अब तुम्हारी इनकम कितनी बन जाएगी इसके हिसाब से सॉल्यूशन में, जैसे आप देख सकते हो 31 मार्च 2022
तक जितनी रिसीव हुई है, 50 लाख कैश में हुई थी 8% लग जाएगा, 80 लाख नॉन कैश मतलब बैंकिंग चैनल्स के थ्रू हुई थी 6%, और ड्यू डेट से पहले तक 10 लाख तुम्हारी नॉन कैश में हुई थी, कैश में हुई थी 8%, और 5 लाख नॉन कैश में हुई थी 6%, और बचा हुआ जितना भी 5 लाख रिसीव हुआ था अब वो कैश में हो या नॉन कैश में हो हमें वो नहीं देखना, सीधे 8% लगेगा। अब ड्यू डेट ऑफ फाइलिंग ऑफ रिटर्न, ड्यू डेट ऑफ फाइलिंग ऑफ रिटर्न हमारा प्रिजम्प्टिव टैक्स रेट नहीं डिसाइड करता, ड्यू डेट ऑफ फाइल ऑफ रिटर्न सिर्फ हमारा टर्नओवर डिसाइड करता है कि कितना हमें कैश में जाएगा और कितना हमें नॉन कैश में जाना चाहिए, इसके हिसाब से बना हुआ है, ये रेट डिसाइड नहीं कर सकता बस। तो मान लो अगर रिटर्न फाइल बिफोर ड्यू डेट मतलब 31 जुलाई जो कि इंडिविजुअल की ड्यू डेट थी, अगर उससे पहले 15 जुलाई को तुमने रिटर्न फाइल कर दी, हो सकता है जल्दी रिटर्न फाइल कर सकते हैं तब तक तो, और 15 जुलाई से 31 जुलाई तक जो ट्रांजेक्शन आई है, मान लो तुम्हें कैश में आई है 10 लाख और नॉन कैश आई है 8 लाख, ठीक है, तुमने उस टाइम रिटर्न फाइल के टाइम पे तो वो 8% के रेट पे दिखा दी होगी दोनों के दोनों, तो अब तुम रिवाइज रिटर्न फाइल कर सकते हो 31 जुलाई तक ड्यू डेट तक रिवाइज रिटर्न फाइल कर सकते हो और उसका अपडेट कर सकते हो 6% और 8% में बाइफरकेट करके। और अगर बीच वाला अभी बाद में करते हैं, पहले लास्ट वाला, रिटर्न फाइल्ड आफ्टर ड्यू डेट, आफ्टर ड्यू डेट के बाद आपने रिटर्न फाइल कर दी तो ड्यू डेट के बाद भी आपको पता है कि कुछ अमाउंट आया है वो मेरा कैश है और नॉन कैश है, तो आप बाइफरकेट नहीं कर सकते इस केस में, क्योंकि ड्यू डेट तक ही देखा जाएगा, ड्यू डेट के बाद जो भी आएगा उस पर 8% ही लगेगा, 6% एप्लीकेबल नहीं रहेगा। और अगर ड्यू डेट ऑफ फाइलिंग ऑफ रिटर्न एक्सटेंड हो जाती है किसी केस में 31 जुलाई से आगे एक्सटेंड हो गई, जैसे कि कोविड के केस में 31 मार्च तक पहुंच गई थी अगर कंपनी की देखें या इंडिविजुअल की, तो उसमें आपका 6% रेट जो बाइफरकेट करते हैं अपन कि कैश में और नॉन कैश में इतना इतना बन रहा है वो बाइफरकेशन रहेगा, क्योंकि ड्यू डेट एक्सटेंड हो गई है तो नेक्स्ट ड्यू डेट अब नहीं हो चुकी है, ठीक है। अब सेक्शन 44AD सबसेक्शन 2 जो कि ये कहता है कि कोई भी डिडक्शन जो कि आपका PGBP के अंदर सेक्शन 30 से 38 तक के अंदर आता था वो अलाउ नहीं किया जाएगा आपको। अलाउ क्यों नहीं किया जाएगा? हाँ, आपने टर्नओवर में एक परसेंटेज लगा दिया कि 8% आपकी इनकम मान ली जाएगी, मतलब जो 92% है वो एज एन एक्सपेंस आपको अलो करा जा चुका है, तो इनकी जरूरत नहीं है आपको, बहुत कम कर दिया आपकी इनकम ऐसे। तो सेक्शन 30 से 38 तक के अंदर मेन डेप्रिसिएशन, सैलरी, इंटरेस्ट, बैड डेट्स, रिपेयर ऑफ इंश्योरेंस ऑफ प्लांट एंड मशीनरी या रेंट, रेट्स, टैक्सेस जो भी है, ये सब एक्सपेंसेस का डिडक्शन मिलता था आपको। अब नॉन ऑप्टेंट क्लोज जो अपन ने देखा था फर्स्ट स्लाइड में कि एलिजिबल असेसी अपन से कौन एलिजिबल असेसी हमें पढ़ना था कि 44AD के अंदर कौन एलिजिबल होता है, इंडिविजुअल, HUF या पार्टनरशिप पर, LLP नहीं होगी। एलिजिबल बिजनेस कौन कौन से होंगे 44AE के अंदर जो आ रहे हैं वो नहीं होंगे, और जिसके 2 करोड़ से ज़्यादा टर्नओवर है वो नहीं होंगे, और 44AA के अंदर जो प्रोफेशंस आ रहे हैं लीगल प्रोफेशन, प्रोफेशन ऑफ अकाउंटेंसी, सिंगर, डांसर, कोरियोग्राफर जो भी है, ये सब नहीं होंगे। और जो कमीशन या ब्रोकरेज के थ्रू आपका इनकम सोर्स है अगर, या फिर एजेंसी आपने चला रही है जैसे गुड्स ट्रांसपोर्टेशन एजेंसी, ये सब फॉल नहीं करेंगे। फिर प्रेजम्प्टिव रेट देखा अपन ने 8% और 6% फॉर कैश ट्रांजेक्शन, 8% फॉर नॉन कैश ट्रांजेक्शन 6%। फिर टोटल टर्नओवर देखा था अपन ने कि टोटल टर्नओवर में आपकी सेल्स आएगी, सेल्स रिटर्न जो भी होगी वो माइनस कर दी जाएगी, सेल ऑफ स्क्रैप है अगर तो सेल ऑफ स्क्रैप ऐड किया जाएगा, एडवांस मनी है तो इग्नोर कर दो क्योंकि एडवांस मनी के ऊपर अपना राइट नहीं होता, तो अपनी इनकम का पार्ट नहीं बनेगा। टर्नओवर कैलकुलेशन के लिए जो भी इनकम टैक्स ने ICDS निकाल रखे हैं, इनकम कंप्यूटेशन एंड डिस्क्लोजर स्टैंडर्ड, वो एप्लीकेबल रहेंगे, उसके अकॉर्डिंग कैलकुलेशन होगा। उसके बाद नॉन ऑप्टेंट क्लोज, नॉन ऑप्टेंट क्लोज में जैसे आप इसमें देख पा रहे हो पहले नोट विद स्टैंडिंग एनीथिंग टू दी कॉन्ट्ररी कंटेंड इन सेक्शन 28 to 43C, ये होता है नॉन ऑप्टेंट क्लोज, मतलब अगर ये लिखा हुआ है आपके सेक्शन में तो ये ऑल परवेसिव हो जाता है, बाकी और सेक्शन के ऊपर ये परवेट करेगा सर्वव्यापी।
सबके ऊपर व्यापक रहेगा। तो अब नोन ऑफ टेन क्लोज वेरिफिकेशन ऑन नोन ऑफ टेन क्लोज अपने हैंडबुक में लिखा हुआ था और कोर्ट की उस पर दो केस लॉज थे। सेक्शन 44 एडी के अंदर लिखा हुआ है नॉट विदस्टैंडिंग एनीथिंग टू द कॉन्ट्ररी कंटेंट इन सेक्शन 28 टू 43 सी, मतलब इन सब सेक्शंस के ऊपर ये प्रवेश करेगा। वेदर द लैंग्वेज ऑफ द सेक्शन कंटेन्स द टर्म नॉट विदस्टैंडिंग एनीथिंग टू द कॉन्ट्ररी कंटेंट इन दैट सेक्शन बिकम्स ऑल परवेसिव, सर्वव्यापी, सबके ऊपर प्रवेश करेगा ये, मतलब इन सेक्शन की नहीं चलेगी इसके ऊपर, सब डिसअलाउड है। ओवर एनी अदर कॉन्ट्ररी प्रोविजन दिस क्लोज इज नोन एज नॉन ऑप्टेंट क्लोज, ये पर्टिकुलर लाइन अगर आ जाती है तो सच क्लोज इज यूज्ड बाय लेजिस्लेचर इन ड्राफ्टिंग मोस्ट एक्सेप्टेबल प्रोविजन विच मीन्स सच प्रोविजन ओवररूल्स द अदर प्रोविजन, देयरफॉर प्रोविजन फ्रॉम द 28 टू 43 सी विल नॉट बी एप्लीकेबल इफ प्रिजम्प्टिव रेट ऑफ इनकम इज ऑप्टेड। अगर आपने 44 एडी के अंदर ऑप्ट कर रखा है तो आपका 28 से लेके 43 सी तक कुछ भी एप्लीकेबल नहीं रहेगा। तो इस नॉन ऑप्टेंट क्लोज के ऊपर कुछ केस लॉज हुए थे कि ये सेक्शन आएगा कि नहीं आएगा, जैसे 43 बी सेक्शन है जो कि आपकी पेमेंट बेसिस पे आपको डिडक्शन अलाउ करता है, ठीक है, वो स्टैट्यूटरी ड्यूज की पेमेंट बेसिस पे आपको डिडक्शन अलाउ करता है। तो इसके ऊपर केस चला था कि जो आपकी पेमेंट नहीं हुई, जिन स्टैट्यूटरी ड्यूज की पेमेंट नहीं हुई उनका डिडक्शन आपको मिलेगा कि नहीं मिलेगा। अब 43 बी इसके अंदर आता है, 43 सी से पहले आता है, तो मतलब 43 बी प्रिवेल नहीं करना चाहिए कायदे से। अब कोर्ट ने क्या जजमेंट दिया उसके बेसिस पे देखेंगे। दो केस लॉ से, एक 40 सेक्शन 40 के ऊपर, एक 43 बी के ऊपर, जिसके बेसिस कोर्ट के जजमेंट के दो बेसिस थे कि एक तो नॉन ऑप्टेंट क्लोज जिसका भी वाइडर रहेगा, मतलब जैसे इसमें 28 टू 43 सी है, कुछ केसेस में ऐसा होता है कि नॉट कॉन्ट्ररी कंटेंट इन एनीथिंग इन दिस एक्ट, कुछ केसेस में ऐसा होता है कुछ सेक्शंस में, और पहला तो ये हो गया जिसका वाइडर एम्पलीट्यूड रहेगा, जिसकी वाइडर रेंज रहेगी, और दूसरा है कि स्टैट्यूटरी ड्यूज जो भी रहेंगे, ड्यूज टू क्राउन, क्राउन मतलब गवर्नमेंट, तो द ड्यूज टू क्राउन मतलब स्टैट्यूटरी ड्यूज हैव नो लिमिटेशन एंड हैव प्रिसिडेंस ओवर ऑल अदर अलाउंसेस और क्लेम्स, मतलब कोई भी अलाउंसेस हो अगर वो पेमेंट नहीं हुए टाइम पे तो उनका डिडक्शन नहीं होगा, नहीं होगा वो बाद में देखेंगे। स्टैट्यूटरी ड्यूज का पेमेंट अगर नहीं हुआ तो आपको उनका डिडक्शन नहीं मिलेगा, और अगर आपने ले लिया है तो वो डिडक्शन रिवर्स हो जाएगा, ठीक है। अगर बोथ कंडीशन फुलफिल हो रही हैं तो आपका 44 एडी प्रिवेल नहीं करेगा, दूसरा सेक्शन प्रिवेल करेगा, अदरवाइज 44 एडी प्रिवेल करेगा। अब सेक्शन 43 बी जो कि पेमेंट बेसिस पे आपको डिडक्शन देता है, और 44 एडी, तो 43 बी कहता है कि सेक्शन 43 बी ऑफ इनकम टैक्स एक्ट प्रोवाइड्स अ लिस्ट ऑफ एक्सपेंसेस अलाउड एज डिडक्शन अंडर द हेड इनकम फ्रॉम बिजनेस एंड प्रोफेशन। इट स्टेट्स सम एक्सपेंसेस दैट कैन बी क्लेम्ड एज डिडक्शन फ्रॉम बिजनेस इनकम ओनली इन द ईयर ऑफ एक्चुअल पेमेंट एंड नॉट इन द ईयर व्हेन द लायबिलिटी टू पे सच एक्सपेंसेस इनकर। एक्चुअल पेमेंट जब भी होगा, मतलब जीएसटी का आपका पेमेंट बन रहा है अगर मार्च तक का 1,00,000 रुपए, और आपने ड्यू डेट ऑफ फाइलिंग ऑफ रिटर्न तक जो आपकी जुलाई थी तब तक आपने वो 1,00,000 रुपए पेमेंट नहीं किया, लेकिन बुक्स में आपने दिखा रखा है कि आपकी 1,00,000 की लायबिलिटी है, तो वो 1,00,000 आपको पीएनएल के अंदर जाके डिडक्शन नहीं मिलेगा उसका। और जिसके एग्जांपल्स हैं, कोई भी टैक्स हो, कोई भी ड्यूटी हो, सेस पेड दिस इंक्लूड जीएसटी कस्टम ड्यूटी, और कोई भी कंट्रीब्यूशन टू एम्प्लॉय बेनिफिट फंड, पीएफ, सुपर एनुएशन फंड, और पेमेंट टू इंडियन रेलवे, और भी बड़ी लंबी सारी लिस्ट है। तो नॉन एब्सटेंट क्लोज ऑफ 43 बी क्या कहता है कि नॉट विदस्टैंडिंग एनीथिंग कंटेंट इन एनी अदर प्रोविजन ऑफ दिस एक्ट। तो सबसे पहले इसका एम्पलीट्यूड वाइडर हो गया क्योंकि 44 एडी के अंदर था 28 से 43 सी तक, इसका एम्पलीट्यूड है पूरे इनकम टैक्स एक्ट को लेकर। तो इसके ऊपर एक केस लो था गुडलक काइनेटिक वर्सेज आईटीओ के ऊपर, तो कोर्ट ने ये डिसाइड किया था, ये केस लो के बारे में अगर थोड़ा बहुत बताऊं कि इनका कोई ड्यू चल रहा था स्टैट्यूटरी ड्यूज, तो उसके ऊपर ये केस लो था कि अब इनका स्टैट्यूटरी ड्यूज अलो होगा कि नहीं होगा, मतलब इन्होंने पेमेंट नहीं करी थी ड्यू डेट से पहले। तो कोर्ट ने ये निर्णय लिया था कि नॉन ऑप्टेंट क्लोज जो भी है वो प्रिवेल करेगा क्योंकि इनकी वाइडर एप्लीकेशन है, और ड्यूज टू क्राउन है ये क्योंकि टैक्स गवर्नमेंट को जाएगा। तो ये दो कंडीशन तो फुलफिल हो गई अपनी,
Further, tribunal in this case relates to interpretation of section 43B. That tribunal has held that 43B of this act is not a section granting deduction. 43B deduction नहीं देता. 43B restrict करता है आपकी deduction को. कि आपकी payment होगी तो आप ले सकते हो, वरना deduction जितना मिल रहा है वो मिलता रहेगा. आपकी deduction कम कर दी बस इसने. तो 43B applicable रहेगा हमेशा जब भी 44AD चलेगा. As per this case law. ठीक है. तो मान लो आपकी जीएसटी 1,00,000 आपने पेमेंट नहीं किया और आपकी इनकम बन रही थी 8% लगाने के बाद 4,00,000, तो आप जीएसटी को इंक्लूड कर दोगे 4,00,000 के बाद आपको 5,00,000 हो. अब सेक्शन 40 वर्सेस 44AD. 40 के अंदर नॉट ऑप्शन क्लोज लिखा हुआ है, नॉट विदस्टैंडिंग एनीथिंग टू बी कॉन्ट्रेरी इन सेक्शन 30-38. और 44AD के अंदर क्या लिखा है, सेक्शन 28-43C. तो वाइडर एम्पलीट्यूड किसका हो गया, 40 का या 44AD का? 44AD का. ठीक है. अब सेक्शन 40 रिलेट्स टू डिसअलाउंस ऑफ एक्सपेंसेस फॉर नॉन डिडक्शन ऑफ TDS. मतलब आपने TDS डिडक्ट नहीं किया किसी भी एक्सपेंस का. TDS कब डिडक्ट होता है, जैसे मैं पेमेंट कर रहा हूँ किसी पार्टी को, उस कंडीशन में मैंने TDS डिडक्ट नहीं किया लेकिन मेरी लाइबिलिटी बन रही थी TDS की, या फिर रेम्यूनरेशन के लिए TDS डिडक्ट नहीं किया और पार्टनर्स को रेम्यूनरेशन पे कर दी उसके लिए. तो अब 44AD का सबसेक्शन 2 क्या कहता है कि एनी डिडक्शन अलोएबल अंडर प्रोविजन ऑफ सेक्शन 30-38 शैल फॉर द पर्पस ऑफ सबसेक्शन 1 बी डीम्ड टू हैव बीन ऑलरेडी गिवन. जो कि अपन ने अभी देखा 30-38 तक की ये मान ली जाएगी कि वो दे दी चुकी है. ठीक है. अब इसके ऊपर केस लो क्या हुआ था कि विपिन चंद्रा हरिलाल ठक्कर वर्सेज इनकम टैक्स ऑफिसर. तो इसमें कंक्लूजन ये निकला था, सामने वाले ने TDS डिडक्ट नहीं किया था, तो कोर्ट ने क्या कंक्लूड किया था कि द लेजिस्लेचर और क्राउन हैज एनेक्टेड द प्रोविजन ऑफ 44AD विद अ नॉन ऑप्शन क्लोज जिसका कवरेज वाइड है रेदर देन, अगर कंपेयर करें 40 सेक्शन 40 से तो 44AD का कवरेज वाइड है. और 44AD इसलिए बना था ताकि सामने वाले को एग्जेम्पशन मिले बुक्स ऑफ अकाउंट बनाने के लिए, और दूसरा टैक्स ऑडिट के लिए कि वो टैक्स ऑडिट नहीं करवाएगा. अगर आप 44AD के अंदर हो तो स्मॉल बिजनेस है, आपको बुक्स बनाने की जरूरत नहीं है और आप कंपेरिजन कम हो गए कि भाई स्मॉल बिजनेस ज़्यादा कंपेरिजन नहीं हो पाएंगे उससे, और उसको बुक्स ऑफ अकाउंट ऑडिट करवाने की जरूरत नहीं है कोई भी चार्टर्ड अकाउंटेंट से. अगर हम इस पे TDS की एप्लीकेबिलिटी लगा देते हैं कि हाँ TDS की एप्लीकेबिलिटी तो रहेगी पर ज़्यादा फोर्स नहीं कर सकते हम इसको, क्योंकि इसकी बुक्स ऑफ अकाउंट बनाने के लिए नहीं बनाने के लिए 44AD लगा था. TDS कट रहा है मतलब इसको हर एक्सपेंस के लिए इसकी बुक्स ऑफ अकाउंट बनानी पड़ेगी, हर एक्सपेंस रिकॉर्ड करना पड़ेगा, उसका TDS डिडक्ट करना पड़ेगा और वो जमा करवाना पड़ेगा टाइम टू टाइम, तो वो कंप्लाइंस बढ़ जाती है. इससे जो सेक्शन 44AD का जो मेन पर्पस था वो डिफीट हो रहा है. तो इसलिए सेक्शन 44AD के अंदर 40 के अंदर जो डिसअलाउंसेस थी वो 44AD को कंप्यूट करते वक्त इग्नोर कर दी जाएगी. तो अब नेक्स्ट आयुषी कार्यवाही. वैसे तो बुक्स ऑफ अकाउंट्स मेंटेन करने नहीं होते, बट अगर आप फॉर्म फिल करोगे तो उसमें एक पर्टिकुलर का ऑप्शन आते हैं कि आप ये अमाउंट डाल सकते हो. डालना इसलिए जरूरी हो सकता है कि क्या पता असेसिंग ऑफिसर को कभी स्क्रूटनी केस हो जाए, तो वो सेफर साइड के लिए आप उसमें फिल कर सकते हो पहले से. तो मेंटेन जैसे इसमें बैलेंस शीट और प्रॉफिट एंड लॉस सबमिट करने की कोई जरूरत नहीं है, और कोई बोरोइंग्स है इसके बारे में आपके पास सोर्सेज होने चाहिए कि आपके वो कहाँ से सोर्स, आपके पास थर्ड पार्टी का पूरा सोर्स होना चाहिए कि इसके नेचर एक्सप्लेन होना चाहिए. तो इसके लिए अपन सिर्फ सेफर साइड के लिए आप फॉर्म में एक्सप्लेन कर सकते हो आपकी जो भी डेटर्स क्रेडिटर्स और स्टॉक इन ट्रेड है और जो भी इन्वेस्टमेंट है. सजेस्टेड रिकॉर्ड्स कैन बी मेंटेन टू कैलकुलेट टोटल टर्नओवर और ग्रॉस रिसीट. SSC opting section 44AD and 44AD is not required to maintain the books of account. बस अपना बर्डन कम करने के लिए 44AD का, कि आपको अगर कभी एक्सप्लेन करना पड़ जाए तो उसके लिए बस बुक्स ऑफ अकाउंट मेंटेन करी जाती है. Therefore, the person opting for presenting rate of income may maintain sales invoice, sales register, ताकि आप अपनी इनकम बता सकते हो कि हमारी इनकम कहाँ से जनरेट हो रही है और क्या हो रहा है.
complete records about the receipts from customers, whether they are received in cash or through banking channel digitally. इसका भी आप पूरा record रख सकते हो. Complete records of payment made towards the expenditure in the cash or through banking digital channel. इसके थ्रू मतलब आपने जो भी पेमेंट करे हैं कैश के थ्रू इसका रिकॉर्ड आप रख सकते हो, क्योंकि बस सेफर साइड के लिए कि आपको बर्डन अगर स्क्रूटनी आ गई तो आपको ही क्लियर करना पड़ेगा, तो इसके लिए आपको मेंटेन करना जरूरी है. डिटेल्स ऑफ सन्ड्री डेटर्स एंड सन्ड्री क्रेडिटर्स एज ऑन 31st मार्च. 31st मार्च पे क्या आपके डेटर्स थे, क्या क्रेडिटर्स थे, स्टॉक की वैल्यू ऑन 31st मार्च, कैश बैलेंस और जो भी बैलेंसेज आपको लग रहे हैं कि आपको रखने चाहिए नेसेसरी है तो वो आप रख सकते हैं. अब इस पे आता है एप्लीकेबिलिटी सेक्शन 11BBA. नॉर्मल अगर हम नॉर्मल हम जब 44AB की बात करते हैं टैक्स ऑडिट की, और या फिर आपको टैक्स जमा कराना होता है 31 जुलाई, तो उसमें ये होता है कि आपको एडवांस टैक्स देना होता है. एडवांस बस प्रेजेंटिव इनकम में ये है कि जब आप इनकम ही कम क्लेम कर रहे हो तो आपको इसकी रिक्वायरमेंट आएगी क्या. तो इसकी बस एक है कि आप एक डेट सॉरी 11B ये बोल रहा है कि आपको जो भी आपके कैश डिपॉजिट्स हैं और अनएक्सप्लेन इनकम है, मतलब आपके पास सबके सोर्सेज होने चाहिए. अगर ऐसा कोई हमें मिल गया, ऐसा कोई ट्रांजेक्शन मिल गया जो बिजनेस के कनेक्शन में नहीं है, तो उसको आप आपने और इनकम डिक्लेयर कर दिया, आपका कोई कनेक्शन नहीं है, तो उस पर आपका 11BB लग जाएगा. 11BB मतलब आपका हाईएस्ट रेट ऑफ इनकम टैक्स लग जाएगा, मतलब सरचार्ज भी हाई रेट और टैक्स रेट भी हाई प्लस सेस, तो ये सब मिला के और उस पर कोई भी डिडक्शन बेसिक एग्जम्पशन नहीं मिलेगी. तो इसलिए होता है कि आपको सोर्स पता होना चाहिए और कोई भी ऐसा इनकम या एक्सपेंडिचर आप नहीं दिखा रहे हो जो आपके बिजनेस से रिलेटेड ना हो. सबसेक्शन 3 ऑफ 44 रिलेटेड रिटर्न डाउन वैल्यू ऑफ एसेट्स. जैसा कि अपन को पता है 44AD में अपन डेप्रिसिएशन क्लेम नहीं कर सकते, कोई भी एक्सपेंसेस का कोई भी अपन क्लेम नहीं कर सकते. बट इसमें WDV इसकी बात कर रहा है कि इन केस आप मान लो एक साल आप 44AD क्लेम कर रहे हो, अगले साल आपको नॉर्मल रेट में टैक्स देना है, तो आपको उसके लिए आपके एसेट की वैल्यू WDV पे लानी पड़ेगी, तो आप उस टाइम ही कैलकुलेट करते हो. चलो ये सेक्शन क्या बोल रहा है, एज पर सबसेक्शन 3 ऑफ सेक्शन 44AD रिटर्न डाउन वैल्यू ऑफ एसेट्स ऑफ द एलिजिबल बिजनेस शैल बी डीम्ड टू बी कैलकुलेटेड एज इफ द एलिजिबल एसोसिएट केम एंड हैड बीन एक्चुअली अलाउड डिडक्शन इन रेस्पेक्ट ऑफ डेप्रिसिएशन फॉर द रिलेवेंट असेसमेंट ईयर फॉर बिजनेस सेक्शन 44AD इज ऑप्टेड. देयरफॉर इवन थ्रू डेप्रिसिएशन इज नॉट अलाउड, इट इज डीम्ड टू बी हैव बीन ऑलरेडी क्लेम. अपन मान लेते हैं कि ऑलरेडी आपने एक्सपेंसेस में सब कुछ दे दिया. The WDV of assets need to be considered after claiming the depreciation on such assets for the year present rate of income is opted. तो आगे की year के लिए आपको WDV निकाल के रखनी होगी. जैसे इसमें एक example है, if the cost of asset put to use is 100 rupees, आपने 100 rupees की asset लगाई है, depreciation उसमें 10% लग रहा है, SSC ने 44AD opt कर लिया 3 years के लिए, तो उसकी WDV at the end of 3 year क्या होगी. मान लो 3 year के लिए claim करा, अगली बार आपको normal में जाना है तो आपको उसके लिए WDV कैलकुलेट करनी है. बट इसमें इस सेक्शन में एक बात नोट करने वाली है, ये बोल रहा है कि आपको रिटर्न डाउन वैल्यू ऑफ एसेट मेंशन करना है, ना कि ब्लॉक का. ब्लॉक को आपको कैलकुलेट करने की अभी जरूरत नहीं है. देन नेक्स्ट प्रोविजन है शॉर्ट टर्म कैपिटल गेन और लॉस अंडर सेक्शन 50. इफ द ब्लॉक ऑफ एसेट्स वैल्यू बिकम जीरो देन द प्रोविजन ऑफ सेक्शन 50 विल बी एप्लीकेबल. 50 है शॉर्ट टर्म कैपिटल गेन का प्रोविजन. अब इसमें क्या होता है, 44AD 28 टू 43 सेक्शन को ओवरराइड करता है, बट इस कैपिटल गेन का अपना शॉर्ट टर्म कैपिटल गेन का सेक्शन है 50, तो ये 50 को ओवरराइड नहीं करता है. अगर आपके एसेट की वैल्यू जीरो हो गई है तो ये प्रोविजन आपका एप्लीकेबल हो जाएगा. देयरफॉर द सेक्शन 50 ऑफ इनकम टैक्स बिकम एप्लीकेबल एंड डिफरेंस बिटवीन द सेल कंसिडरेशन एंड WDV कांट बी कंसिडर्ड फॉर द प्रेजेंट ईयर रेट ऑफ इनकम. अगर आपके सेक्शन 50 एप्लीकेबल हो गया है तो आपको सेल्स कंसिडरेशन और WDV के बीच में जो भी इनकम आ रही है उसको आप प्रेजेंट ईयर रेट में नहीं लेके जा सकते. इट विल बी ट्रीटेड एज शॉर्ट टर्म कैपिटल और अगर डिफरेंस पॉजिटिव है तो डिफरेंस पॉजिटिव है तो शॉर्ट टर्म कैपिटल गेन और अदरवाइज नेगेटिव है तो शॉर्ट टर्म कैपिटल लॉस. डेप्रिसिएशन बिजनेस लॉस कैन बी कैरिड फॉरवर्ड इफ सेक्शन 44AD इज ऑप्टेड. ये इन द प्रीवियस ईयर विच 44AD इज ऑप्टेड द इनकम will be always profit and there can't be loss in the previous year. अगर आप 44AD opt कर रहे हो तो आप loss में मतलब loss में होता है तो audit करवानी पड़ जाती है, तो आपको 44AD आप claim कर रहे हो तो आपका business मतलब profit में तो है. Therefore the carry forward of but carry forward का
प्रोविजन इसमें इसलिए आया है कि आपने इस साल 44AD ऑप्ट करा है, तो पिछले साल से कोई लॉस कैरी फॉरवर्ड हो रहा है तो उसको आप अभी मतलब अभी एडजस्ट कर सकते हो, आपको कैरी फॉरवर्ड कर सकते हो अगर डेप्रिसिएशन बिजनेस है. फॉर एग्जांपल इफ सेक्शन 44 इज ऑप्टेड फर्स्ट टाइम फॉर द असेसमेंट ईयर 2021 ड्यूरिंग द प्रीसीडिंग प्रीवियस ईयर बुक्स आर मेंटेन एंड प्रॉफिट और लॉस आर ऑफर्ड ऑन एक्चुअल बेसिस देन देयर कैन बी डेप्रिसिएशन और बिजनेस लॉस कैन बी कैरी फॉरवर्ड टू असेसमेंट ईयर 2021. सबसेक्शन 4 ऑफ सेक्शन 44AD इसमें एडवांस टैक्स के बारे में बताता है कि आपका एडवांस टैक्स इसमें कैसे दिया जाएगा प्रेजेंटिव रेट में. प्रेजेंटिव रेट 44AD में ऐसा होगा कि आपको एक टाइम एडवांस टैक्स पे करना होगा, वो भी 15 मार्च को. अदरवाइज अगर आप इसमें नहीं पे करते हो तो आपके ऊपर इंटरेस्ट की पेनल्टी लग जाएगी अंडर सेक्शन 234B और 234C. अब आगे कंसिक्वेंसेस इफ अ पर्सन ऑप्ट आउट फ्रॉम द प्रेजेंटिव टैक्सेशन स्कीम ऑफ. अब इसमें क्या कंसिक्वेंसेस होते हैं, अगर आपने एक बार प्रेजेंटिव इनकम ले ली और अगली बार आपने इसको छोड़ दिया तो इसके बारे में क्या आगे होगा अपने साथ. इफ अ पर्सन ऑप्ट फॉर प्रेजेंटिव टैक्सेशन स्कीम देन ही इज आल्सो रिक्वायर्ड टू फॉलो द सेम स्कीम फॉर द नेक्स्ट ईयर. अगर आपने एक बार 44AD ऑप्ट कर लिया है तो आपको नेक्स्ट 5 ईयर तक वो स्कीम फॉलो करनी है. अगर आप 5 साल आप फेल हो जाते हो अगर अगले साल ऑप्ट करने में, अगर अगले साल आपने ना 44AD फिर नहीं नॉर्मली क्लेम कर लिया तो आप अगले 5 साल तक 44AD का बेनिफिट क्लेम नहीं कर सकते हो. फॉर एग्जाम्पल एन SSC क्लेम टू बी टैक्स्ड ऑन प्रेजेंटिव बेसिस अंडर सेक्शन 44AD फॉर 21-22. अगर आपने 21-22 के लिए 44AD क्लेम कर लिया है और आप 22-23 में उसको ऑप्ट नहीं कर रहे हैं तो अब नेक्स्ट 5 ईयर के लिए आप इनएलिजिबल हो जाओगे असेसमेंट ईयर 2023 से 2028 तक, 23-24 से लेके 27-28 के असेसमेंट ईयर तक आप 44AD एप्लीकेबल नहीं कर, मतलब 44AD का बेनिफिट क्लेम नहीं कर सकते. फिर इसमें एक चीज है कि प्रोविजन ऑफ सेक्शन 44AD सबसेक्शन 4 इज नॉट एप्लीकेबल इफ द एसएससी स्टार्ट्स द न्यू बिजनेस फ्रॉम द फाइनेंशियल ईयर. अगर आपने 2016-17 से न्यू बिजनेस शुरू करा है तो उसके बाद अगर आप ऑप्ट नहीं कर पाते हो मतलब अगले साल तो आपको फिर भी वो मतलब ये वाला एप्लीकेबल नहीं होगा, ये वाला सेक्शन कि आपको 5 साल तक नहीं लेना है, सिर्फ 16-17 के लिए. अगर उसके बाद अगर आप ऐसी चीजें कर दो कि आपने एक साल ऑप्ट करा और एक साल देख रहा तो अगले 5 साल के लिए आप इनएलिजिबल हो जाओगे. अब सेक्शन 5 ऑफ सबसेक्शन 5 ऑफ सेक्शन 44AD सबसेक्शन 5 हमें क्या बताता है, 2 कंडीशन है इसमें. अगर आप इसको इन दोनों को सेटिस्फाई करते हो तो आपको books of accounts maintain करनी पड़ती है और audit करवानी पड़ती है. An eligible SSC to whom the provision of subsection 4 are applicable. Subsection 4 are applicable मतलब जो अपना जो irrelevant हो गया था मतलब ineligible हो गया था अगले 5 सालों के लिए. अगर वो condition पूरी हो रही है. Second, the total income of SSC has exceeded the maximum amount which is not chargeable to tax income tax. ये lines सीधा ये बोल रही है basic exemption limit जो 2.5 लाख की जो rate होती है जिसपे अपन tax नहीं pay करते तो वो वाली इनकम से अगर आपकी ज्यादा है मतलब आपकी इनकम द टोटल इनकम ऑफ एसएससी हैज एक्सीडेड द मैक्सिमम अमाउंट मतलब 2.5 लाख से ज्यादा है या आगे सीनियर सिटीजन के लिए जो अदर रेट्स हैं अदर स्लैब रेट है तो ये दोनों अगर कंडीशन पूरी हो जाती है तो आपके ऊपर सबसेक्शन 5 और 44AD एप्लीकेबल हो जाएगा. उसके अकॉर्डिंग आपको बुक्स मेंटेन करनी पड़ेगी और ऑडिट करवानी पड़ेगी. इन केस ऑफ फर्म हैज टू पे टैक्स ओनली इफ इट इज प्रॉफिट subsection 5 become applicable only if the firm has profit. मतलब firm अगर profit में है तो ही उसके ऊपर ये section applicable होगा. Means if the firm has loss or no profit, then provision of subsection 4, subsection 5 will not be applicable. अब tax audit की applicability बताता है 44AD में. 44AD में ये है कि income exceeds the maximum amount chargeable to tax. मतलब basic exemption अगर आपकी ज़्यादा जा रही है, जो भी person हो, HUF या individual, उसकी अगर आप ज़्यादा जा रही है कम मतलब अगर उससे कम है तब तो अपन को ऑडिट रिक्वायर्ड नहीं है 44AD में करवाने के लिए भी. इवन इफ उसने ऑडिट नॉट रिक्वायर्ड इवन इफ द प्रॉफिट एंड गेन इज लेस देन 6% और 10% मतलब 8% मतलब अगर ऐसा होता ना 6% और 8% से अपन को कम अगर डिक्लेयर करनी होती तो ऑडिट करवाना था और आपकी बेसिक एग्जम्पशन ही इतनी नहीं है तो आपको क्लेम करने की मतलब ऑडिट करवाने की कोई जरूरत नहीं है. अगर इससे ज्यादा है बेसिक एग्जम्पशन से ज्यादा है तो ऑप्टेड फॉर द सेक्शन 44AD ड्यूरिंग इमीडिएटली प्रीसीडिंग प्रीवियस ईयर और 5 असेसमेंट ईयर सब्सिक्वेंट टू द असेसमेंट ईयर इन विच प्रॉफिट वाज नॉट डिक्लेयर्ड एज पर सेक्शन 44AD इज नॉट ओवर. मतलब जिस 5 साल में आप इनएलिजिबल हो गए थे और
जिस पिछले साल आपने 44 एडी क्लेम कराया, इफ कंडीशन इज यस द ऑडिट इज रिक्वायर्ड, मतलब आपकी ऑडिट रिक्वायर्ड होती है इवन इफ आपकी इनकम लेस देन 6% और 8% है, चाहे आपकी टर्नओवर कुछ भी हो, अगर नो ये कंडीशन में फॉल नहीं करते हैं तो टोटल सेल्स टर्नओवर बॉस रिसीव्स लेस देन 1 करोड़ तो ऑडिट इज नॉट रिक्वायर्ड. अगर 1 करोड़ से टर्नओवर लेस होने तो ऑडिट की रिक्वायर्ड नहीं है. अगर इफ 6% और 8% से कम हो रहा है टोटल सेल्स और टर्नओवर और ग्रॉस रिसीव्स बिटवीन 1 करोड़ to 2 करोड़, अगर 1 करोड़ से 2 करोड़ के बीच में है तो उसमें आपके पास ऑप्शन है, आप चाहे तो 44 एडी के ऑडिट करवा सकते हैं और या फिर आप 44 एडी के लिए ऑप्ट कर सकते हैं. स्पेसिफाइड प्रोफेशनल्स अंडर सेक्शन 44A वन हैव टू गेट देयर बुक ऑडिटेड. जो सेक्शन 44A सबसेक्शन 1 में जो लिस्ट दी गई है प्रोफेशनल्स की, उसमें अगर किसी की ग्रॉस रिसिप्ट एक्सीड्स रुपीज 50 लाख, अगर आपकी ग्रॉस रिसिप्ट 50 लाख से ऊपर जा रही है तो आपको ऑडिट करवाने की जरूरत होती है. If they are declaring profit or gain from the profession less than the presumptive rate specified under the section 44ADA, they need to get their books audited even if their turnover is less than rupees 50 lakh. अगर आपको presumptive rate से कम income claim करनी है 44ADA में तो भी आपको, मतलब आप चाहे 50 lakh से कम क्यों ना हो, books of accounts audit करवाने की need आ जाती है. The books of accounts requirement under section 44AD read with the section 44AA and सेक्शन 44AD. ऑप्टेड फॉर द सेक्शन 44AD. वही कंडीशन है कि आपने 44AD के लिए पिछले साल आपने ऑप्ट करा है और या फिर आप इनएलिजिबल हो गए अदर 5 years के लिए नेक्स्ट असेसमेंट, मतलब नेक्स्ट असेसमेंट ईयर के लिए. तो अगर इफ कंडीशन इज यस तो इनकम टैक्स चार्जेबल टू लेस देन द मैक्सिमम बेसिक एग्जम्पशन लिमिट से कम जा रहे हो, मतलब कम जा रहे हो इसलिए आपको ना ऑडिट कराने की कोई जरूरत नहीं है, ना मतलब बुक्स मेंटेन करने की नीड नहीं है. और अगर आपकी इनकम बेसिक एग्जम्पशन लिमिट से ज्यादा जा रही है तो आपको बुक्स मेंटेन करने की जरूरत है. एंड अदर सेक्शन ये बता रहा है अगर आप 44AD नहीं क्लेम कर रहे हो और उसमें इनएलिजिबल नहीं हुए हो तो उसमें क्या कंडीशन लगेगी, नीड टू मेंटेन द बुक्स ऑफ अकाउंट्स इफ टर्नओवर एक्सीड्स द 10 लाख और हिज प्रॉफिट फ्रॉम बिजनेस एक्सीड्स रुपीज 1,20,000 इन एनी ऑफ 3 प्रीसीडिंग ईयर, मतलब पिछले किसी भी सालों में आपकी बिजनेस का प्रॉफिट 1,20,000 से ऊपर जा रहा है तो आपको क्लेम करने की जरूरत है. और भी साथ में कंडीशन है कि टर्नओवर आपका 10 लाख से ऊपर जा रहा है. इन केस ऑफ इंडिविजुअल एंड एचयूएफ द टर्नओवर इज रुपीज 25 लाख एंड द प्रॉफिट एंड गेन इज 250. सबसेक्शन 6 ऑफ सबसेक्शन 44AD. सबसेक्शन 6 प्रोवाइड्स द लिस्ट ऑफ द पर्सन फ्रॉम होम सेक्शन 44AD शैल नॉट अप्लाई. आपके किस पर्सन, मतलब किन पर्सन पे 44AD नहीं अप्लाई होगा इसकी लिस्ट लिखी है. ए पर्सन कैरिंग ऑन द प्रोफेशन एज रेफर्ड टू इन सबसेक्शन 1 ऑफ सेक्शन 44AA. जो 44AA में लिस्ट है, जो प्रोफेशनल्स की लिस्ट दी गई है, उस पर 44AD अप्लाई नहीं होगा. अ पर्सन अर्निंग इनकम इन नेचर ऑफ कमीशन एंड ब्रोकरेज. आप अगर कमीशन एंड ब्रोकरेज से इनकम अर्न कर रहे हो तो उस पर भी आपकी 44AD अप्लाई नहीं होगा. अ पर्सन कैरिंग ऑन एनी एजेंसी बिजनेस, कोई भी एजेंसी बिजनेस वो बिजनेस चला रहा है तो उस पर भी 44AD अप्लाई नहीं होगा. तो आता है स्पेशल प्रोविजन फॉर कंप्यूटिंग द प्रॉफिट एंड गेन ऑफ प्रोफेशन ऑन प्रेजेंटिव बेसिस. प्रोविजन ऑफ सेक्शन 44AD. 44AD था बिजनेस के लिए, 44AD बिजनेस की क्लेम प्रेजेंटिव रेट को बताता था और अब 44AD में प्रोफेशनल्स आ रहे हैं. फॉलोइंग आर द कंडीशन फॉर ऑप्टिंग सेक्शन 44AD. मतलब पर्सन शैल बी individuals, HUF and partnership firm, but not an LLP, limited liability partnership. A person should be resident of India. He should be engaged in the business in the profession specified under the 44A, subsection 1, and his total gross receipts do not exceed the 50 lakh. ये condition अगर fulfill हो रही है तो आप 44AD का 44ADA में presumptive rate पे tax दे सकते हो. Following list of professional are specified section 44A subsection 1. अब इसमें क्या क्या आ रहे हैं, कौन आ रहा है? Professionals carrying on legal, medical, engineering, architecture, professional, the profession of accountancy, technical consultancy, interior decoration or authorized representative, and company secretary and film artist, actors, cameraman, directors including assistant, dancer, singer, story writer, ये सब इसमें आ रहे हैं. और इसमें एक चीज दी गई है, इट में बी नोटेड अंडर सेक्शन 195J
TDS need to deduct from professional fee paid. अगर आप सेक्शन 195 जे के अकॉर्डिंग TDS डिडक्ट कर रहे हो प्रोफेशनल से, then all the professionals from for whom the TDS is deductible under section 194 are not eligible to opt for section 4. मतलब जिसका TDS deduct हुआ है, जिसका TDS deduct हुआ है उस पे आप section 44 ADA claim नहीं कर सकते. Presumptive rate of income tax as per 44 ADA is 50% of total gross receipts and such higher rate declared by SSC. मतलब आप 50% पर presumptive rate ले सकते हो. अगर आप इससे हायर भी क्लेम करना चाहे तो कर सकते हो, गवर्नमेंट मना नहीं करेगी. द हायर प्रेजेंटिव रेट ऑफ इनकम, इफ द एसएससी इज अर्निंग मोर इनकम देन द टैक्स रेट स्पेसिफाइड अंडर दिस सेक्शन, द एसएससी हैज ऑप्शन टू डिक्लेयर सच हायर रेट एज द एज प्रेजेंटिव टैक्स रेट. फॉर एग्जांपल कि जैसे ए हैज ग्रॉस रिसीप्ट 80 लाख, प्रॉफिट 50 लाख शो हो रहा है, प्रेजेंटिव रेट ऑफ पर प्रेजेंटिव रेट के अकॉर्डिंग आप 40 लाख डिक्लेयर कर सकते हो, पर आपको कैन एसएससी डिक्लेयर रुपीज 50 लाख अंडर सेक्शन 44 एडीए. तो इन अबव केस मिस्टर ए कैन डिक्लेयर द प्रॉफिट ऑफ रुपीज 50 लाख इफ द एसएससी बॉन्ड्स व्हिच इज हायर देन द 50% ऑफ प्रेजेंटिव रेट ऑफ इनकम, मतलब 40 लाख से वो ज्यादा क्लेम करना चाह रहा है तो कर सकता है. अब सम पॉइंट्स है जो 44 एडीए में ध्यान रखे जाते हैं. एज पर सेक्शन सबसेक्शन 2 ऑफ 44 एडीए एक्सपेंसेस इज नॉट अलाउड बिकॉज डिडक्शन हैज ऑलरेडी बीन गिवन फुल इफेक्ट, मतलब आपको बहुत 50% का डिडक्शन दे चुके हैं तो एक्सपेंसेस कोई भी अलाउड नहीं करेंगे. एज पर द सेक्शन 3 ऑफ सबसेक्शन 44 एडीए, सबसेक्शन 3 ऑफ सेक्शन 44 एडीए, रिटन डाउन वैल्यू ऑफ एसेट्स ऑफ प्रोफेशनल शैल बी डीम्ड टू बी हैड कैलकुलेटेड एज इफ एसएससी हैज क्लेम्ड एंड हैड बीन एक्चुअली अलाउड द डिडक्शन इन रेस्पेक्ट ऑफ डेप्रिसिएशन फॉर द ईच ऑफ द रिलेवेंट असेसमेंट ईयर. सेम केस है, मतलब 44 एडीए का अगर आपको WDV नेक्स्ट ईयर में निकालनी रहेगी तो आप इसलिए बीसी कैलकुलेट करके चलते हो, बट डेप्रिसिएशन का क्लेम नहीं मिलेगा. सबसेक्शन 4 ऑफ सेक्शन 44 एडीए प्रिस्क्राइब्स द सेटिस्फैक्शन ऑफ टू क्यूमुलेटिव कंडीशन, इफ सेटिस्फाइड एन एलिजिबल एसएससी मस्ट मेंटेन द बुक्स ऑफ अकाउंट एंड गेट देम ऑडिटेड वीआर. एन एसएससी हु क्लेम हिज प्रॉफिट एंड गेन फ्रॉम फ्रॉम द प्रोफेशन आर लोअर देन द प्रॉफिट ऑफ gain from the specified in subsection 1 of 44 ADA. मतलब आपके 44 ADA के according अगर आपको profit और gain उससे loss मतलब उससे lower claim करना है तो आपको books audit करवानी पड़ेगी. Whose total income exceeds the maximum which is not chargeable to income tax. मतलब आपके basic exemption से वो ऊपर जा रही है तो आपको audit करवाने की नींद आ जाएगी. As per the subsection 4 of section 44 ADA, the specified professional must maintain the books of accounts and get them audited if he declares the lower profit and gains than the 50% of total gross receipt from such professions. Agar aapko 50% se lower declare karna hai to aapko audit karwana padega. Books of accounts need to maintain by the specified professionals if the gross receipts exceeds or likely to be exceeds the 1,50,000 in any one of the 3 years immediately preceding the previous year. Agar aapne pichle preceding previous any 3 years में आपने 1,50,000 से exceed हो रही है आपकी gross receipt, तो आपको books of account maintain करने की नीड आ जाएगी. Even if the professionals opts for section 44 ADA and declares the 50% of total gross receipt as his professional income, तो आपकी professional income but आप फिर भी 44 ADA में claim कर रहे हो, but books of account maintain करने की नीड आ जाएगी अगर आप 1,50,000 से exceed आपकी gross receipt आ रही है. But audit of accounts is required only if he claims his professional income to lower them. अगर आपको lower करना है 50% से तब आपको सिर्फ audit करने की नीड आएगी. And his income exceeds the maximum amount which is not chargeable to tax. मतलब basic exemption से आपकी अगर income exceed हो रही है तो आपको audit कराने की नीड आएगी. Every year option has changed. No restriction. इसमें 5 year का restriction नहीं है. आप अगली बार भी अगर नहीं claim करना चाहो तो कोई restriction नहीं है. आप ineligible नहीं होंगे आप. Can partner who receives salary and interest from a firm can opt for the section 44 ADA? अगर कोई partner salary और interest receive कर रहा है तो क्या वो 44 ADA और 44 ADA में claim कर सकता है क्या, मतलब opt कर सकता है क्या वो section? The turnover exceeds the 50 lakh. अगर आपका turnover 50 lakh से exceed हो रहा है तो audit करने की need आएगी. Audit is required under the section 44 ADA जो normal होती है presumptive rate से अलग. And अगर if condition is no then profit or gain declared as less than 50% of gross receipt. अगर gross receipt से 50% less हो रही है, मतलब gross receipt 50% से less अपन declare कर रहे हैं, तो if condition is yes, then income declared is
लेस देन मतलब बेसिक एग्जेम्पशन से आपकी इनकम हायर जा रही है तो ऑडिट इज नॉट रिक्वायर्ड टू मेंटेन मतलब सॉरी इनकम आपने आपकी बेसिक एग्जेम्पशन से कम हो रही है तो आपको ऑडिट कराने की नीड नहीं आएगी. अगर आपकी बेसिक एग्जेम्पशन से ज्यादा हो रही है तो ऑडिट रिक्वायर्ड मतलब ऑडिट इज रिक्वायर्ड अंडर सेक्शन 44A2. अगर प्रॉफिट और गेन इज declared is less than 50% of gross receipts, no, then audit is not required under section 44A. Thank you so much. Yeah, very nicely explained by all these speakers. So, is there any quiz round now? Yes, sir. Hello. Yes, sir. Okay. So you can continue with the quiz. Yes.